लोकेशन कमेंट में नीचे करो, बताओ कमेंट में कि ये कहाँ का रोड हो। यहाँ पे एक ये है अपना संदूक मतलब इस गड्ढे में। तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज भी मौसम खराब हो रहा है, इतना खराब हो रहा है, बारिश आ रही। तो देखो इतना गिला हो गया मौसम, धूप निकलने वाली है थोड़ी देर में। और थोड़ी देर में रेमबो गया कहाँ पे, क्योंकि साइंस ने अपने उसे बताया रेमबो कैसे बनता है, इंफॉर्मेशन बताता है रेमबो का। देखो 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 नहीं, ये यहाँ तो बंदे सो रहे हैं। मैं दिखाता नहीं वैसे किसी को बिना परमिशन के। ओहो, कल यहाँ पे साफ सफाई होती बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया। तो कबाड़ निकाला, कबाड़ सारा कबाड़ ना हमने रखा गाड़ी में रख के है गया था। कल मैं दिखाया बनाया नहीं वीडियो। ये देखो लकड़ लकड़ इस सीढ़ियाँ बनी, और ये सीमेंट वेमेंट की नहीं, हाँ ये भी कबाड़ी है। देखो पत्थर पे जाते गीला हो गया कौन तो। देखो कल ना सारा साफ किया था और सारा कट्टे मार के है दिया। ये देखो इतना अच्छे से साफ कर दिया। यहाँ पे उसका कबाड़ है उसका, उस पर थोड़ा बहुत पीओपी का और लकड़ी वकड़ी, ठीक है। और टाइल तो लगेगी यहाँ पे। और ना कल ना यहाँ पे वो बनी थी स्लिप ना, एक थी, एक और बन गई, एक और कल होना ही है। ये तो सेट हो रही है बिल्कुल, दिखाता हूँ आपको। हाँ अब तो मंगई बढ़िया बन गई, देखो बन गई बढ़िया। अरे खुल गया, अरे गिर पूरा है, गिर हो गया। ये देखो ये नीचे की, ये ऊपर की, ये बैटरी रखी हमने खुली हुई घर में ही। हल्की पतली है पर सही है, हमारी तो थोड़ी मोटी भी है पर इनकी कितनी पतली है। स्प्लेंडर एक काम आया था हमारे। साइकिल देखो, यहाँ का रूम तो कितना बढ़िया हो गया। यहाँ पे एक ये है अपना संदूक, संदूक है चार। संदूक मतलब ये संदूक नहीं है, ये टेबल है, संदूक बोल रहा हूँ। और ये संदूक एक दो हमारी है, एक इनकी है। एक डायरेक्ट दो, एक डायरेक्ट भी हमारी है, ठीक है। और ये है तुमने बताया लटकने का है, वो यहाँ लगा था और ये खोल के रख दिया। पीओपी तो कितनी लग गई, पीओपी देखो गाइस, कमेंट में कर दो। ओह टूट गई, कमेंट कर दो गाइस नीचे आप भी रिलेट कर रहे हो तो इससे रिलेटेड। और भाई तो आपको दिखाई दी बहुत पहले, नाम दो, नाम तो कैसे लिखा है, चिराग कादियान, कादियान है जी। ये तो पीओपी इतनी मोटी है, पीओपी लगी नहीं इतनी पर उतनी तो वेस्ट हो गई। दो हजार जो भी हो बोल के तो निकलती भी हुई है। और टेबल भी हमारी है। और ये न्यू डेटा घर के बारे में प्रमोशन दूंगा, बाहर निकलती चाय पकौड़ी मिलती ना, मजा आ जाएगा। बस वो देखो अभी शुरू हो रही है, अब हम शाम को जाऊंगा कैसा मौसम हो रहा है ये गाइस। गाइस आपको लोकेशन कमेंट में नीचे करो, बताओ कमेंट में कि ये कहाँ का रोड होता है। इसका सही होगा मैं से पिन कर दूंगा कमेंट में। देख लो कितना बुरा हाल है दिल्ली का और भी जगह का है, गवर्नमेंट को दिख नहीं रहा है।
멋지고 멋지고. शॉर्टकट में क्या होगा शॉर्टकट तो भी पैर तो रहा हूँ तो गाइस यार कल कुछ वो दिखाने वाला है क्या दिखाएगा देख के तो चौक जाएगा ऐसा क्या दिखाएगा तू तू देख के चौक जाएगा चौक तो जाऊंगा वो चल तू अब मैं ना चौकू मैं दिखा तू क्या दिखाएगा चौक जाएगा चौक जाएगा ऐसा क्या है ऐसा गाइस क्या तुम क्या लाई कुछ तुम क्या है कुछ ये कहाँ चीज है क्या भैया भैया बड़ी चीज है ये गान तो बोला ओ भाई साहब मैंने कभी देखी हो नहीं देखी लास्ट टाइम देखी आज तो नहीं होने मतलब कुछ स्पेशल कुछ अलग ही होगा क्या है ऐसा दिखाओ आज तो दिखा जल्दी टाइम वेस्ट मत करो गाइस तो टाइम देखो और ये चूस का हम चूसेगा पैसे पैसे तो कोई भी देख लेगा दुबई का नोट दुबई गए देखिए गाइस दो दुबई का नोट नीचे देख ले गाइस इसमें कुछ लिखा है भाषा में मुझे अरब में कुछ लिखा है इसमें कितने का है वह कैसे आई उल्टा सीधा 5 दिरहम धर्म अब गाइस ये क्या है वो कुछ समझ नहीं आ रहा कुछ भी एकदम 5 दिरहम यूनाइटेड स्टेट एम्पायर सेंट्रल बैंक अच्छा 5 धर्म ठीक है गाइस ये करेंसी है अच्छा ऐसे ही है ये कुछ लिखा है पढ़ना इसको पढ़ लेना दुबई का नोट मिलेगा कल को मिला नहीं यार और मैं देख के सूख हो गया सूख मैंने चेक किया इसके 5 रुपए जो भी है 5 धर्म है इंडिया में है 130 से 35 वो है नोट मतलब रुपए तो गाइस देख सकते हो कंट्री का डिफरेंस और नोट का डिफरेंस करेंसी का नोट पता है जो पानी में डालते हैं ना पानी में भी नहीं होते वाटर प्रूफ टाइप है ये वोट तो है और अगर 10 का लेंगे तूने किया है कब किया जरा कब बारिश में भीग गया था तो ऐसे कैसे प्लास्टिक का लगी में कागज लग रहा है नहीं ये तो कागज का है और अगर 10 का दिरहम 10 दिरहम होता है ना वो प्लास्टिक वाला अच्छा ये कागज का प्लास्टिक होता है भाई इससे जरा पता है चलो कमेंट में बताओ ये सच बोल रहा है ये झूठ बोल रहा है क्या कर रहे हो कौन तेरी क्या अबे भाई मैं तो नहीं फिल्म बनाई दोस्त में ना वो उसमें दिया था उसने चमगादड़ ने गाइस आप देख रहे हो जैसे कि चिपक गया बच्चा बच्चा है तो चल जा
बस लगना करके इसे खत्म मतलब बस ये टाइट बहुत है। कुछ लिखो वहाँ पे चौक कहाँ है चौक ना अपनाल हल्के से तोली ये देखो ये ये बन गया स्टार और ये बन गया एक्स। ये क्या मार्क है दो क्या मार्क है किसने अब लाइट लगेगी यहाँ पे एक तो यहाँ पे लगेगी इस गड्ढे में तो उसने हो जाओ हाँ एक यहाँ लगी एक यहाँ एक वहाँ लगी और एक वहाँ लगी अच्छा और यहाँ एक कोने में वो तो बढ़िया लाइट तो कितने प्रकार की है पन्नी पन्नी पड़ी देखो लाइट का ये वायर का है जो है खटकी का देख लो कितना कम हो गया।